न्यूज चैनल से शहर की हर खबर पर नजर देखते रहिए आपका अपना यूट्यूब न्यूज एक्सप्रेस, आवाज आपकी। यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ताजा खबरें आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर अभ्यर्थियों ने किया अनोखा प्रदर्शन। मांग पूरी नहीं होने पर अभ्यर्थियों ने मंगलवार को आमरण अनशन शुरू किया और आज अर्धनग्न प्रदर्शन कर आरपीएससी प्रशासन को जगाने का प्रयास किया। लगा दो एक बार नारा। आरपीएससी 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 हम हमारा हक मांगते नहीं, किसी से भीख मांगते। हम मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। हम हमारा हक मांगते नहीं किसी से भीख मांगते, हम हमारा हक मांगते नहीं किसी से भीख मांगते। आरपीएससी नारे आरे लगा दो। मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 पूरी करो, पूरी करो, वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 पूरी करो, पूरी करो। आरपीएससी हाय हाय आरपीएससी हाय हाय आरपीएससी आरपीएससी हाय हाय। हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। आरपीएससी हाय हाय आरपीएससी हाय हाय। हम किस हम हमारा हक मांगते हैं। आरपीएससी हाय हाय आरपीएससी हाय हाय। हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 जिसका रीसफल वेटिंग का परिणाम आरपीएससी ने अभी तक जारी नहीं किया। 5 साल से लंबित भर्ती है और हमने पिछली 19 अप्रैल को धरना लगाया, लेकिन धरने के बावजूद भी जब इन्होंने हम पर ध्यान नहीं दिया, ना सरकार ने ना आरपीएससी ने, तो मजबूरीवश कल से हमने अनशन शुरू किया और उसी अनशन की कड़ी में आज अर्धनग्न प्रदर्शन है। और अगर आरपीएससी फिर भी हमारी बात नहीं सुनती है तो हम इस आंदोलन को उग्र रूप धारण करेगा और उसमें अगर किसी को किसी भी प्रकार का नुकसान होता है तो उसके लिए सरकार और आरपीएससी जिम्मेदार होगी। बाकी हम हमारी मांग को पूरा कराएं, बगैर यहाँ से उठकर नहीं जाएंगे। तो मेरा सरकार से और आरपीएससी दोनों से निवेदन है कि हमारी मांग को प्रेम पूर्वक मान ले ताकि किसी प्रकार की अनहोनी ना हो। और मीडिया से भी मैं आशा और अपेक्षा करूंगा कि वो हमें अपेक्षित सहयोग प्रदान करे। धन्यवाद। पिताशाही चल रही है, अधिकारी हमारी सुनना नहीं चाहते हैं। कोर्ट के ऑर्डर की भी अवहेलना हो रही है। एक तरह से आप मनमर्जी कह सकते हो इसको। और जब तक हमारी मांग नहीं मानी जाएगी मैं निश्चित रूप से ना तो अनशन तोड़ूंगा और ना ही इस धरने को उठाऊंगा। ये मेरे साथी हैं जो अंतिम समय तक, अंतिम सांस तक हम संघर्ष करेंगे। धन्यवाद। नरेंद्र कुमार मीणा, बामला 12, राजस्थान। विरासत दिवस के अवसर पर म्यूजियम चित्रकला प्रदर्शनी में उत्तर पश्चिम रेलवे मंडल द्वारा लोगों को ज्यादा से ज्यादा जागृत करने के उद्देश्य से रेलवे म्यूजियम आप जन हेतु प्रवेश निःशुल्क रखा गया। जी सर, आज किसको लेकर के आज म्यूजियम शुरू किया गया है? हाँ, एक्चुअल में आज 18 मई है और इस दिन वर्ल्ड म्यूज़ियम डे मनाया जाता है। उस उपलक्ष्य में पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करने के लिए बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे आएँ, इसलिए हम लोगों ने डिसीजन लिया गया है हमारे टॉप मैनेजमेंट ने कि एक दिन इनको फ्री एंट्री दी जाए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस म्यूज़ियम में जुड़ सकें। बच्चों के ड्राइंग कंपटीशन भी? हाँ, इसमें अभी हमने मोटिवेट करने के लिए बच्चों का ड्राइंग कंपटीशन रखा है यहाँ पर, जो आप देख रहे हैं पीछे हो रहा है। और साथ में अभी ये लोग म्यूज़ियम विज़िट करके आएंगे तो आखिरी में हम एक क्विज़ भी रखेंगे कि आप लोगों ने इस म्यूज़ियम को कितने इंटरेस्ट से देखा है। तो वो क्विज़ में वही क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो म्यूज़ियम से रिलेटेड है। गुड नेम जी, मेरा नाम वीरेंद्र वर्मा है, ADME पावर। हाँ, आज विश्व म्यूजियम डे है ना, तो उसके लिए है। हमने विश्व विरासत डे भी मनाया था यहाँ पे, जो आपने देखा होगा 18 को था। गुड नेम? वीरेंद्र वर्मा। मैं ADME पावर। आज सुबह 11 बजे इस प्रदर्शनी का शुभारंभ परम आदरणीय SP साहब और कला गुरु राम जायसवाल सर जी के द्वारा ये उद्घाटन। शिक्षक संघ राष्ट्रीय की त्रैमासिक जिला बैठक बुधवार को शिक्षक संघ राष्ट्रीय कार्यालय पर आयोजित की गई। शिक्षक संघ राष्ट्रीय त्रैमासिक बैठक बुधवार को तोपगढ़ा वीर कुमार सर्किल स्थित
राजस्थान शिक्षक संघ राष्ट्रीय की जिला बैठक आयोजित की गई, जिसमें हमारे प्रदेश पर्यवेक्षक महेंद्र जी लखारा मौजूद आए हैं और उसमें प्रदेश उपाध्यक्ष भंवर सिंह राठौड़ भी मौजूद रहे हैं। हमारी मुख्य बैठक की बातें ये रही कि तो शिक्षक समस्याएं जितनी भी रही है उनको लेकर चर्चा की गई है। किस प्रकार ये शिक्षकों की समस्याएं आ रही है, शहरी क्षेत्रों को शिक्षकों को भी ग्रीष्मावकाश में एग्जाम को लेकर के जो बाध्यता की गई है उसको लेकर भी चर्चा की है कि उसको आगे हम अधिकारी महोदय को देकर ज्ञापन देंगे। इस प्रकार बाध्यता न करें सभी, क्योंकि सबको अपना घर भी जाना होता है। और भी अन्य समस्याएं ACP और अन्य समस्याओं को लेकर भी चर्चा की गई है। साथ ही सदस्यता अभियान अब जो आ रहा है उसको लेकर सभी रसीद बुकों को लेकर कितना सदस्यता करनी है उसको लेकर भी सभी जिले से आए हुए उप शाखा अध्यक्ष, मंत्री, महिला मंत्री, अपेक्षित जिला कार्यकारिणी से चर्चा की गई है। किस प्रकार हमें सदस्यता करनी है इस पर मेरे को प्रदेश पर्यवेक्षक द्वारा बताया गया है। तथा बूंदी में 21 मई को आयोजित हो रहा प्रदेश महासमिति अधिवेशन को लेकर चर्चा की गई। यहाँ से कितने सदस्य जो अपेक्षित हैं वो जाएंगे और उनकी संख्या नोट करके यहाँ किस तरह से वहाँ जाना, क्या व्यवस्था करनी है, इसको लेकर चर्चा की गई। सत्यनारायण शर्मा, जिला अध्यक्ष शिक्षक संघ राष्ट्रीय। राजस्थान शिक्षक संघ राष्ट्रीय जिला शाखा की आज यहाँ मीटिंग आयोजित हुई है। मीटिंग नियमित 3 माह में एक बार आयोजित होती है और उसी परिप्रेक्ष्य में आज जिले के पूरी कार्यकारिणी और 10 उपशाखाओं के अध्यक्ष मंत्री उपस्थित रहे हैं। इसमें विभिन्न शिक्षक समस्याओं पर विचार मंथन हुआ है। जिलाध्यक्ष जी द्वारा इनका संकलन किया गया है और आने वाले 3-4 दिनों में ही सक्षम स्तर पर अधिकारियों से वार्ता करके उनका निस्तारण कराने का पूरा प्रयास किया जाएगा। साथ ही जो प्रदेश स्तर की समस्याएं, जिस प्रकार से 23 जून से ही विद्यालय खोलने के आदेश जो जारी हुए हैं और जो स्टाफिंग पैटर्न का जो मामला है, शहरी क्षेत्र के अंदर जो 6D के तहत जो टीचर चले गए थे, परंतु पिछले 2-3 सालों से आज भी न्यूनतम स्टाफ के साथ उन विद्यालयों का संचालन हो रहा है, वहाँ पर पदस्थापन हो, नियुक्तियाँ हो, इसको लेकर इस बैठक में विचार विमर्श कर प्रस्ताव लिए गए हैं। भंवर सिंह राठौड़, प्रदेश उपाध्यक्ष। नौकरी लगाने के नाम पर लोगों से लाखों रुपए ठगी करने वाले ठग गिरोह नेहा चौधरी और हैदर अली को रामगंज थाना पुलिस ने वैशाली नगर स्थित आवास से गिरफ्तार किया। भैया यार फोटो तो आराम जी। नमस्कार दादा। जी सर, किनको गिरफ्तार किया है और क्या मामला है? हमने कल नेहा चौधरी और हैदर अली को गिरफ़्तार किया और ये दोनों जो हैं ये लगभग पिछले 4-5 साल से फ़रार चल रहे थे। इन्होंने जो कांड किया था वो ये था, जो रेलवे में नौकरी देने का झांसा देके लोगों से लगभग 3-3 लाख रुपए इन्होंने इकट्ठा कर लिया था और इनको चार्जशीट हो गया था और फिर इसका 299 का वारंट था। तो कल वैशाली नगर में हमने इसको दबिश दिया और इसको गिरफ़्तार किया। हैदर और इसका क्या रोल है इसमें? हैदर जो है वो नेहा चौधरी के घर पे काम करती थी। नेहा चौधरी की जो पति है सरताज, तो ये सब मिलके एक गिरोह टाइप बना के और इस तरह का फर्जी काम कर रहे थे। तो हैदर बेसिकली उसके घर पे काम करता था और वो इस सारे प्रकरण में सम्मिलित था। लगभग कितने प्रकरण ऐसे सामने आए हैं उनके और कौन कौन से थाने? लगभग जो सरताज, नेहा चौधरी और हैदर का लगभग 14 मुकदमा है, 14 299 का वारंट है जो कल इनको पकड़ने से तामील हो गया। नौकरी के नाम पे ही ये? हाँ, ये सारे का एक ही प्रकरण है। नौकरी के नाम पे लोगों को झांसा देने के प्रकरण में इनको गिरफ्तार किया गया है। हाँ, कोर्ट में पेश किया गया है और हम देखते हैं जो JC होते हैं, PC जनरली हमारे जो 299 का वारंट है उसका जो प्रार्थना पत्र देंगे तब हम उसे फिर PC पे लाएंगे। राजस्थान केबल ऑपरेटर एसोसिएशन मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। यही आगे की रणनीति क्या रहेगी? कितने परिवार ऐसे बेरोजगार हो जाएंगे जिसके लिए आप आगे मुख्यमंत्री जी के पास जाएंगे जयपुर, वहाँ पे अपने विज्ञापन देंगे, अपनी विपदा बताएंगे कि भाई ये स्थिति, ये परिस्थिति है और इससे अवगत कराया जाएगा जिससे ये परिस्थितियों से निवारण हो सके, ताकि ये जो परेशानी आ रही है, आज ऑपरेटर बेरोजगार हो जाएगा, उसके परिवार की परेशानी आएगी, सबकी परेशानी आएगी। आज ये स्थिति आ गई कि बेरोजगारी होगी तो फिर
पूरे समझते हैं आप देश के अंदर कि ऑलरेडी वैसे ही बेरोजगारी दुनिया में बसी हुई है, तो इससे अवगत कराने के लिए मुख्यमंत्री के पास जाएंगे। हम आप उनसे निवेदन करेंगे कि इसको संशोधन किया जाए, इस रेट को जो नॉर्मल है जो 200 रुपये थी वो 250 रुपये समथिंग कर ले, ताकि जनता के ऊपर इस चीज़ का लोड नहीं पड़े। जो रेट बढ़ती है तो लाजमी बात है वो जनता की बढ़ती है, कंज्यूमर में बढ़ेगी तो वो अव्यवस्थित होगी, सारी व्यवस्था खराब हो जाती है। अच्छा, जो एक ग्राहक होता है, एक कनेक्शन जो आप देते हैं उससे कितने रुपए लेते हैं एक कनेक्शन से? अभी 300 रुपये करीब लेते हैं, 250 रुपये 300 रुपये ये रेट चलती है। तो अगर कहिए जो पोलो का अगर किराया बढ़ता है और आप पे लागू थोप दिया जाता है कि भाई आपको किराया देना ही है, उसके बावजूद फिर जो भुगता है जो जिनके आप जो बता रहे हैं 250 से 300 रुपये आप एक वसूलते हैं, तो उसमें भी कोई बढ़ोतरी होगी क्या? लक्ष्मी आते हैं जब आप पेमेंट बढ़ेगा, आज लोड बढ़ता है, आज पेट्रोल का डीजल का रेट बढ़ता है, तो हर चीज़ का रेट बढ़ रहा है, तो वैसे ही इस चीज़ का भी रेट बढ़ेगा। जब रेट बढ़ेगा कंज्यूमर के ऊपर जाएगा, कंज्यूमर परेशान होता है, व्यवस्थित नहीं हो। अब उनके भी तो कंज्यूमर भी घाटा सिर्फ आम आदमी को घाटे पड़ेगा इसका। तो आपका नाम? इमरान नाम है मेरा। ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय द्वारा खिलाड़ियों में एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाने के उद्देश्य से कुंदन नगर स्थित राजपूत छात्रावास में डॉक्टर जगदीश सिंह के सानिध्य में 1 दिवसीय शिविर का आयोजन किया गया। मैं बीके डॉक्टर जगदीश सिंह माउंट आबू से आया हूँ और ब्रह्मा कुमारीज में स्पोर्ट्स विंग है, उसके अंदर माइंड पावर की ट्रेनिंग कराते हैं। तो हमारे भरत सिंह चौहान जी उन्होंने एक सेशन रखा था सभी प्लेयर्स के लिए। तो माइंड और ब्रेन की साइंस बच्चों को कैसे दें, इसके ऊपर बहुत ज़रूरी है ये एक टॉपिक। कैसे उनको मेडिटेशन, विजुअलाइजेशन, अफर्मेशन, सेल्फ टॉक, साइलेंस, तो अलग अलग टूल्स के द्वारा बच्चों के को मेंटली स्ट्रॉन्ग करना। उसमें कोई फीस नहीं होती है, कोई चार्जेस नहीं होते, केवल 5 से 10 मिनट बच्चों को प्रैक्टिस करनी होती है। तो वो एक अच्छा सेशन लिया था। अभी 19 से 23 अगस्त 2022 में माउंट आबू में कॉन्फ्रेंस भी है, उसमें भरत भाई यहाँ से एक प्लेयर्स को लेके जाएंगे ग्रुप को। तो मैं ये चाहूँगा कि हर बच्चा सुबह 5 से 10 मिनट साइलेंस में बैठे और अपने भविष्य को पॉजिटिव तरीके से देखें और अपने बारे में पॉजिटिव बातें करें। आपका नाम? बीके डॉक्टर जगदीश सिंह, माउंट आबू से। अजमेर शहर में चोरी की वारदात लगातार सामने आ रही है। मंगलवार देर रात अज्ञात चोरों द्वारा बस स्टैंड स्थित सुरक्षा प्रहरी बूथ के पास युवक की मोटरसाइकिल चोरी हुई। देर रात अंबेडकर सर्किल, जहाँ से बस स्टैंड से बसें निकलती है, वहाँ प्रहरी बूथ है। वहाँ पे जो सुरक्षा बूथ का जो व्यक्ति बैठे रहते हैं, वहाँ पे मैंने गाड़ी खड़ी करी थी, मेरी स्प्लेंडर गाड़ी जिसका नंबर RG01 SM 2225 है। और कुछ देर बाद जब मैं बस स्टैंड से कार्य करके वापस निकला तो मैंने पाया कि मेरी गाड़ी वहाँ नहीं थी। फिर मैंने सिविल लाइन थाने को अवगत कराया इस चीज़ से, तो उन्होंने वायरलेस से संबंधित जगहों पर कार्रवाई के लिए कॉल किया। और अभय शाखा में भी मैंने कैमरे के लिए आके जांच के लिए कहा, लेकिन उस समय उनकी कुछ प्रतिक्रिया सही नहीं निकली। उन्होंने कहा जब तक थाने वाले नहीं कहेंगे तो हम कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। उसके बाद आज सुबह वापस मैंने FIR के लिए दिया है। उन्होंने मुझे आश्वस्त किया है कि जहां तक हो सके कार्रवाई होगी और आपकी गाड़ी पुनः मिलेगी। लेकिन इस प्रकार की घटनाएं आए दिन अजमेर में हो रही है, जिस पे रोक लगनी चाहिए। जिस तरीके से माहौल बस स्टैंड का बहुत ही ख़राब है, लोग चाय पीने के बहाने इतने जमावड़ा यहाँ लगा रहता है, जिसको देखते हुए ऐसा लगता है कि कई व्यक्ति, कई महिलाएं और लोग यहाँ जो आते हैं कि ये एक अड्डा बना हुआ है, इसको ख़त्म करना चाहिए। मैं यही अनुरोध करूँगा प्रशासन से, यहाँ के जितने भी लोग हैं और आप मीडिया कर्मियों से, ताकि आप इस न्यूज़ को लगाएं और अजमेर में इस तरीके की घटनाएं पुनः ना हो। धन्यवाद। मेरा नाम मुबारक अली। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत, मिलते हैं ताजा खबरों के साथ।